तो दोस्तों आज हम इस NVR में, ये हार्ड है मेरे पास 8 TB की, तो ये ऐड करेंगे। ये देख 8 TB की हार्ड है। ये मेरे पास 4 हार्ड्स हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख, एक ये है, मेरी लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा, मैंने इसकी अनबॉक्सिंग की है। उसमें मैंने आपको इसके रिलेटेड सब कुछ बताया। जिस बंदे ने वो वीडियो नहीं देखी, वो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। ये मेरे पास हार्ड है इसकी। ये तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसको किस तरह से इनके अंदर ऐड करना है। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इसमें हमारे पास ये जो ऑप्शन है हार्ड लगाने के, ये हमारे पास 4 हैं। ये देखिए, ये इसके साथ अटैच होगी। अब इसको करना क्या है हम लोगों ने कि जस्ट इस हार्ड को इसके साथ अटैच करके, ये देखें, ये इधर लगाना है इसको। मैं दोबारा दिखाता हूँ, इधर लगाना है इसको। लगा के फिर आप लोगों ने इसको जो है इस तरीके से इसके अंदर यहाँ पे पेज के थ्रू फिक्स करना है। तो चलिए वो देखते हैं वो किस तरह से आपने फिक्स करना है। ये हमारे पास ये है, इसमें पेज दिए हैं ये वाले, तो इनके थ्रू हम लोग उसको ऐड करवाएंगे। क्या ये इसके थ्रू हो जाएंगे? चलिए इसको इसके थ्रू करते हैं ऐड। इसको इसके ऊपर सेम एज हमने ये लगाना है इसके साथ वाला। ये देखो, ये लग गया। और सेम एज हमने इसको लगाना है। ये जो सेम एज हमने इसको इसके साथ फिक्स करना है। फिर इसी तरीके से दूसरी हार्ड को लगाएंगे। डन।
एक मिनट, ये दूसरी हार्ड है, इसको हम लोग इसके साथ अटैच करेंगे। और इसके साथ मेरा 3 माह का बैकअप बन जाएगा। ये जो हार्ड मैं लगा रहा हूँ इसके अंदर, ये देखिए। अब इसकी बारी है, अब हम लोग इसको लगाएंगे। ये हम लोग लास्ट हार्ड जो है इसकी ये लगाने जा रहे हैं। उसके बाद हम इसकी जो वायरिंग वो करेंगे, उसके बाद हम इसको क्लोज़ कर देंगे। ये देखिए, ये इसके साथ लगाएंगे। उसके बाद ये लगाएंगे। उसके बाद ये लगाएंगे। अब ये जो हमारे पास पावर केबल है, ये वाली, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे पास 4 ऑप्शन है। एक यहाँ पे, और दूसरी यहाँ पे, थर्ड यहाँ पे, ये इस तरह से लगेगी, थर्ड एंड फोर्थ। ये जो है हमारे पास केबल, ये अब हम ये लगाएंगे। ये देखिए, ये जो केबल है ये यहाँ पे लगेगी, यहाँ पे इसके साथ ये, और दूसरा इसका सिरा इधर लगेगा, यहाँ। इसी तरह से हम लोग जो दूसरी केबल्स हैं वो लगाएंगे। ये यहाँ पे लगेगी और ये यहाँ पे लगेगी। जिस तरह से आप देख रहे हैं, आप अगर आपके पास सेम इस तरह का NVR है तो आप भी इसको सेम इसी तरीके से ही कॉन्फ़िगर करेंगे। अब हमारे पास बची है लास्ट को हम लगाएंगे यहाँ पे इसके साथ, और इसको कनेक्ट कर देंगे इसके साथ।
लें जी, तो हमारी इसके अंदर हार्ड भी लग गई है और सारी जो केबलें हैं वो भी पूरी हो गई हैं। ये देखें, ये हमारे पास 4 ऑप्शन थे, 4 ऑप्शंस में हम लोगों ने इसकी हार्ड जो है ना वो फ़िट कर दी है। इसके बाद इसको हम लोग बंद करेंगे और इसकी मज़ीद कॉन्फ़िगरेशन के लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसकी जो है हम लोग इसकी कॉन्फ़िगरेशन किस तरह से कर सकते हैं। इसके बाकी सारी कॉन्फ़िगरेशन इंशाल्लाह आपको स्क्रीन पे बताएंगे। ओके डन।